अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मुझे जो है मेरे बर्ड्स जो मैंने काफ़ी टाइम से बुक करवाए हुए थे, आज डॉक्टर सऊद अरशद साहब की तरफ से माशाल्लाह डिलीवर हुए हैं हमारे पास। वो कराची से मीरपुर ख़ास आए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। इनकी क्वालिटी माशाल्लाह आप खुद देखिए, बहुत ज़बरदस्त है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हुई कि अब यह है कि ये मुशक्क़त और ये परेशानी कि हमें एक जगह से अच्छे बर्ड्स नहीं मिल रहे थे, ये हमारी परेशानी जो है ख़त्म हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। अब दूसरी दफ़ा हम जो है बर्ड ले रहे हैं डॉक्टर साहब से।